अनुच्छेद 19, 21 और 25 के खिलाफ जाके बजरंग दल ने ये सारे कार्य किए। ये कैसी संस्था है? किसने इनको राइट दे रखा है कि आप कहीं भी जाइए और जाके ऐसी कालिक पोत दीजिए किसी के मुंह पर? आज मोहित भैया के साथ हुआ है, कल को मैं मुस्लिम हूँ, मैं आगे इनके खिलाफ बोली हूँ, मेरे घर भी आके ये बदतमीजी कर सकते हैं। और मोहित भाई चोपड़ा के साथ हम लोग हैं यहाँ पर। अब बजरंग दल वाले आज आए ना कि आग तेरी है ना मेरी है, मत दे हवा इस आग को, राख मेरा घर होगा तो तेरा घर देखेगा कौन? इंसानियत बजरंग दल को पसंद नहीं आ रही क्या? मैं बहुत प्यार से उनसे पूछना चाह रही हूँ। आज तक किसी मुस्लिम ने तो नहीं कहा कि हमें किसी हिंदू से खतरा है। केंद्र में आपकी सरकार है, आप उनकी कठपुतलियां हैं। आप लोगों को अनपढ़ कहा जा रहा है, जाहिल कहा जा रहा है आप लोगों को। इस शिक्षा की कमी है आप लोगों में। बाहर के लोग यहाँ आकर गुंडागर्दी करेंगे, बदतमीजी करेंगे, तो वो चीज सही नहीं जाएगी।